परिंदों की बेहतरीन खुराक आज हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखें, ये लौकी है और गाजर, चुकंदर, बंद गोभी और गंदम है भिगोया हुआ, रात को भिगो दिया था हमने। और ये चना, काला चना भिगोया हुआ है, 24 घंटे भिगोया हुआ है। ये हम बारीक बारीक कर देते हैं इस तरह, सालत ना आ जाएगा। बेहतरीन खुराक है परिंदों की। गर्मियों में भी अपने परिंदों का बहुत अच्छी तरह ख्याल रखें। जिस तरह आप सर्दियों में रखते हैं, इस तरह गर्मियों में भी अपने परिंदों का खास ख्याल रखें। पानी का ख्याल रखें, उनके लिए पानी हर वक्त मौजूद होना चाहिए उनके लिए। अच्छा, जो सॉफ्ट फूड हमने आपको अभी ये दिखाया था अपना, अब ये परिंदे देखें कितने शौक से खा रहे हैं और अपने बच्चों को भी खिला रहे हैं। देखें, ये अपने बच्चे को फीड करा रहा है। इसलिए हमें तकरीबन इसके 7 बच्चे हैं। ये 7 बच्चे हैं इसके अंदर। और ये देखें, कॉकटेल का जोड़ा कितने शौक से ये खा रहे हैं। अच्छा, इस सॉफ्ट फूड का फ़ायदा ये है, हमारे कट्ठे निकले हैं, ये आइंदा साल के लिए हमने रोके हैं अपने पास। इसमें कुछ खिचड़ी हैं, कुछ वायलेट के दाने। ये देखें, एक बच्चा ऑस्ट्रेलिया के अंदर है। दो बच्चे ऑस्ट्रेलिया में, बाकी अंडे दोबारा मादी ने दे दिए। ऑस्ट्रेलिया में 5 बच्चे हैं। इसमें 4 बच्चे हैं। इसमें 3 बच्चे हैं। इसमें से माशाल्लाह से एक बच्चा वाइट हमारे पास आया, एल्बिनो ब्लैक आइस लग रहा है वो हमें। और बाकी अब देखते हैं, उसके बाल आ जाते हैं तो फिर पता चलेगा क्या है। ये सारे हमारे परिंदे बैठे हुए हैं। अच्छी डाइट दें ताकि आपके परिंदे खुश रहें। अच्छा खाना खाएंगे तो आपको ब्रीड भी अच्छी देंगे। अस्सलाम वालेकुम।